بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ہر ہفتے عصر کی نماز کے بعد آداب کا درس ہوتا ہے. آج ہمارے سامنے اسلام کے آداب میں سے ایک دو بہت اہم آداب کو ذکر کیا جائے گا. پہلے بھی بتلایا گیا کہ اسلام نے ہمیں جو آداب سکھائے ہیں ان کا تعلق زندگی کے ہر ہر گوشے سے ہے. ان میں سے ایک اہم ادب یہ ہے کہ جب ہم اپنے گھر میں داخل ہوں یا گھر سے نکلے, اسی طرح ہمیں کمرے میں جانا ہو, کمرے سے باہر آنا ہو, تو ہم دروازہ کھولے یا بند کرے تو بہت نرمی کے ساتھ آسانی سے دروازہ کھولے یا بند کرے. دروازے کو اس طرح زور سے نہ دے مارے کہ اس سے ایسی آواز پیدا ہو جس کی وجہ سے گھر کے اندر رہنے والے لوگوں کو, کمرے کے ساتھیوں کو تکلیف ہو. اسلام اس کا بھی بہت زیادہ لحاظ رکھتا ہے. تو بہت اہم ادب یہ بتلایا گیا, جب ہم کمرے میں داخل ہوں, جب دروازہ کھولیں تو ہاتھ میں پکڑ کر بہت نرمی کے ساتھ دروازے کو کھولے اور پھر نرمی کے ساتھ دروازے کو واپس بند کر دے. ہم جلدی سے دروازہ کھول کر باہر نکل گئے, زور سے آ کر دروازہ لگا تو ہمارے کمرے کے ساتھیوں کو, گھر کے لوگوں کو تکلیف ہوئی. اسی طریقے سے دروازہ یہ بھی ایک قیمتی چیز ہے, تو اس طرح قیمتی چیز کو ضائع کرنا اسلام اس کو بھی ناپسند کرتا ہے. تو دیکھنے میں ہم نے ایک معمولی سا کام کیا, دروازہ چھوڑ دیا نکل گئے, لیکن ہمارے نامۂ اعمال میں اس کے گناہ لکھے جائیں گے. اور اگر ہم اس کی رعایت کریں, نرمی کے ساتھ دروازہ کھولے, آرام کے ساتھ دروازہ بند کریں, اور ہمیں یہ خیال ہو کہ ہماری وجہ سے گھر کے کسی شخص کو, ہماری وجہ سے کمرے کے کسی ساتھی کو ذرہ برابر تکلیف نہ ہو, تو ہمارا یہ معمولی سا کام یہ اللہ کے ہاں بہت زیادہ ثواب کا باعث بنے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے وقت اگر گھر سے باہر تشریف لے جاتے, گھر کے لوگ سوئے ہوتے, تو بہت نرمی کے ساتھ, آہستگی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے, اس طرح اپنی جوتی مبارک لیتے کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلتا, بہت نرمی کے ساتھ آسانی سے آہستگی سے دروازہ کھولتے اور باہر تشریف لے جاتے. یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک بھی ذکر کی گئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس چیز میں نرمی ہوتی ہے, آسانی ہوتی ہے, تو وہ چیز اچھی ہوتی ہے, عمدہ ہوتی ہے, اور جس چیز سے نرمی کو الگ کر لیا جائے اس چیز کے اندر خرابی پیدا ہو جاتی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو ارشاد ہے, ان الرفق لا یکون فی شیء الا زانہ, نرمی جس چیز میں ہو اس کو مزین کر دیتی ہے, خوشنما بنا دیتی ہے, اچھا کر دیتی ہے. ولا ينزع من شيء الا شانه, اور جس کام سے, جس معاملے سے نرمی کو نکال لیا, وہاں پر سختی آ گئی, وہاں پر نرمی کی ضد آ گئی, تو وہ کام بگڑ جاتا ہے, وہ کام خراب ہو جاتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یہ حدیث پاک ہے اس کا تعلق اس ادب سے بھی ہے جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا, کہ اگر ہم نرمی کے ساتھ دروازے کو کھولیں گے, نرمی کے ساتھ دروازے کو بند کریں گے, گھر کے لوگوں کی, کمرے کے ساتھیوں کی رعایت کر کے بہت پیار کے ساتھ, نرمی کے ساتھ باہر نکلیں گے, تو ہمارا یہ کام اللہ کے ہاں بہت زیادہ محبوب ہوگا. اور اگر ہم اس کی رعایت نہ کریں گے تو ہمارے ساتھیوں کے دلوں میں بھی ہمارے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی, اس لیے کہ محبت دینے سے محبت ملتی ہے, پیار دینے سے پیار ملتا ہے, ادب دینے سے ادب ملتا ہے. ہم دوسروں کو عزت دیں گے تو دوسرے ہماری عزت کریں گے. ہم اگر کمرے سے باہر جا رہے ہیں
तो हमने बहुत नरमी से दरवाज़ा खोला, नरमी से बंद किया, तो दूसरे साथी भी सीखेंगे कि नहीं, इसमें हमारी रियायत की है, लिहाजा वो भी हमें तकलीफ़ नहीं देंगे। इसी तरीके से हम कमरे में हैं, हमें कोई बात मोबाइल से सुनना है, तो अगर दूसरे साथी अपने कामों में मशगूल हों, वो इस बात को नहीं सुनना चाहते, वो उस तकरीर को या उस चीज़ को नहीं सुनना चाहते, तो हमें उनकी रियायत करनी पड़ेगी। यानी कि हम ज़ोर ज़ोर से मोबाइल में कोई चीज़ लगाकर कमरे में बैठ गए, हमारे दूसरे साथी डिस्टर्ब हो रहे हैं, उनके पढ़ने में खलल हो रहा है, तो इस्लाम इससे मना करता है। क्योंकि हम सब जो एक साथ मिलकर रहते हैं, तो एक दूसरे की रियायत करना पड़ेगी, तब जाकर हम प्यार से सुकून से रह सकेंगे। वरना अगर वो पढ़ रहा है, हमने उसको डिस्टर्ब किया, तो जब हम पढ़ेंगे वो डिस्टर्ब करेगा, तो इस तरीके से अगर एक दूसरे को हम डिस्टर्ब करेंगे, तो ना पढ़ाई ढंग से होगी, ना मोहब्बत होगी, ना एक दूसरे के साथ भाइयों जैसा ये सुलूक होगा। तो बहुत अहम अदब है, इस अदब को हम ज़िंदगी के हर शोबे में हर जगह ले जाएं। हम टॉयलेट बाथरूम के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर कोई आदमी अंदर गया है, हर शख्स जानता है कि वहाँ आदमी ज़रूरत के लिए जाता है, जब ज़रूरत पूरी हो जाएगी खुद ब खुद वो बाहर निकलेगा। हम नरमी के साथ थोड़ी सी दस्तक दें, ताकि वो जल्दी से अपनी ज़रूरत से फारिग हो जाए और हमें मौका मिले। अब वहाँ जाकर ज़ोर ज़ोर से दरवाजे को पीटना, इसी तरह बाथरूम में दरवाजे को पीटना, ये अदब के ख़िलाफ़ है, इस्लाम इससे सख्ती से मना करता है। वो ज़रूरत की चीज़ है, एक आदमी गया हुआ है, ज़रूरत उसकी पूरी हुई, वो बाहर निकल आएगा, तो हम इंतज़ार करें नरमी के साथ। सहाबा किराम अगर किसी के घर में जाते थे, दरवाजे पर जाते थे, तो नाखून के साथ दस्तक देते थे। अब नाखून से अगर हम दस्तक देंगे, तो कितनी आसानी के साथ और नरमी के साथ दस्तक होगी। इसी तरह बेल लगी हुई है किसी के घर में, तो जाकर ज़ोर ज़ोर से बार बार बजाना, ये भी मुनासिब नहीं है। एक मरतबा बेल को बजाया, हम इतनी देर तक रुके, इंतज़ार करें कि आदमी अगर घर के अंदर के हिस्से में हो, तो वहाँ से चल कर आ सके और फिर दरवाज़ा खोले, या अगर कोई आदमी नमाज में हो तो दो रकत पूरी करके आ सके, तो थोड़ी देर इंतज़ार करे, उसके बाद एक मरतबा और बेल दे। तीन मरतबा अगर हमें जवाब नहीं मिल रहा है, रिप्लाई नहीं हो रही है, तो हम बुरा ना माने, बल्कि वापस चले जाए। इसीलिए आप अलैहिस्सलाम ने हमें ये सिखाया है कि अगर हम किसी के दरवाजे पर गए, वहाँ पर हमने इजाज़त तलब की, घर से हमें इजाज़त न मिली, तो हम वापस चले जाएं, इस पर भी हमें सवाब मिलेगा, और कुरान करीम ने हमें ये सिखाया है। बहुत सारे हमारे बुज़ुर्ग सहाबा व ताबईन तो इस बात के मुंतज़िर रहते थे कि मैं किसी के घर जाऊं, वहां पर जाके दरवाज़ा खिड़खिड़ाऊं, और दरवाज़ा खिड़खिड़ाने के बाद मुझे ये जवाब मिले कि अभी नहीं, फिर किसी दूसरे वक्त आना, यानी मना किया जाए। और इस्लाम ने जो हमें ये अदब सिखाया है कि अगर किसी वक्त आपको इजाज़त ना मिले, तो वापस चले जाओ, मैं इस पर अमल करूं, लेकिन ज़िंदगी में कभी मौका ही नहीं मिला। जब दस्तक दी, जब बुलाया, दरवाज़ा खड़खड़ाया, तो लोगों ने हमारे लिए दरवाज़ा खोल दिया। तो ये सारे के सारे आदाब हमें अपने साथियों के साथ भी, कमरे के साथियों के साथ भी अपनाना है, और घरों में जाकर घर वाले लोगों के साथ, दूसरों के साथ, सबके साथ ये अपनाना है, और हर एक के साथ हमें नरमी बरतनी है। तो नरमी के साथ ही काम बनेगा, किसी के साथ सख्ती से पेश आना, किसी को बुरा भला कहना, ये मुनासिब नहीं है। किसी की गलत हरकत पे अगर हमें उसे तंबीह करना है, उसे समझाना है, तो इसमें भी हमें नरमी इख्तियार करनी पड़ेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के जो दिल जीते हैं, तो बहुत प्यार भरे अंदाज में, नरमी के साथ, लोगों ने आपको बुरा भला कहा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नरमी के साथ उनसे बात की है, उनको दावत दी है, अपने करीब बुलाया है। कुरान करीम में एक जगह पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा और हारून को फिरौन की तरफ भेजते वक्त कहा, कूला लहू कौलन लय्यिना, कि तुम जाओ फिरौन के पास जाओ, उसे दावत दो, अल्लाह की तरफ बुलाओ, नरम बात कहना, कूला लहू कौलन लय्यिनन, नरम बात कहना। तो हमारे उलमा लिखते हैं कि हम जिसको दावत दे रहे हैं, जो हमारा मुखातब है, वो फिरौन से ज़्यादा बिगड़ा हुआ नहीं है, और हम मूसा और हारून से बड़े दाई नहीं है, मूसा और हारून से ज़्यादा हमदर्दी हमारे दिलों में नहीं है, हम उनसे बड़े मुसलह नहीं हैं। तो जब हमारा मुखातब, हमारा, हम जिसको दावत दे रहे हैं, वो फिरौन से ज़्यादा बिगड़ा हुआ नहीं है, और हम मूसा से बड़े इस्लाह करने वाले नहीं हैं, तो जब मूसा और हारून को कहा गया कि नरमी से बात कहना, तो हमें भी ज़रूर नरमी से बात करना है। सामने वाला अगर सख्ती से पेश आ रहा है, तब भी हमें नरमी से पेश आना है, तभी तो कमाल है।
तभी तो हमारी आजमाइश होगी। सामने वाला प्यार से बात कर रहा है, फिर तो हर कोई प्यार से बात करता है, हर कोई नरमी से बात करता है, लेकिन सामने वाला तू तू कर रहा है, सामने वाला सख्ती से पेश आ रहा है, तो ऐसे मौके पर हम उसको भाई जान कहें तो उसका दिल पसीज जाएगा। वो फौरन, अगर इंसानियत हुई उसके अंदर, तो फौरन उसके ऊपर एक एहसास तारी होगा कि भाई मैं तो इसके साथ सख्ती से बात कर रहा हूँ और ये मेरे साथ नरमी से बात कर रहा है, लिहाजा मुझे अपनी गलती मानना है। तो हम सब के सब दाई हैं, तो हमें दावत अपनी ज़ुबान से भी देनी है और अपने अमल से भी देनी है। सफ़र में हो हम धक्कम एक दूसरे को धक्का देना और इस तरीके से एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करना जिससे किसी को तकलीफ़ हो, ट्रेन में सवार होते वक्त, बसों में सवार होते वक्त, प्लेटफार्म पर या किसी भी जगह पर हमें नरमी सिखाई गई है। लिहाजा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को हर जगह हर काम में अपने सामने रखेंगे तो हमारा हर काम बेहतर हो जाएगा। तो नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि नरमी जिस चीज़ में भी हो उसको खुशनुमा बना देती है, उसको अच्छा और उम्दा बना देती है, और जिस चीज़ से नरमी को अलग कर दिया जाए, जिस चीज़ में सख्ती आ जाए, वो चीज़ बिगड़ जाती है, बदनुमा बन जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन आदाब को अपनी ज़िंदगी में लाने की तौफीक नसीब फरमाए और हमारी पूरी ज़िंदगी इस्लाम के मुताबिक गुजरे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे फ़ैसले फरमाए। व सल्लल्लाहु अलैहि नबी अल करीम व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।